खांसी। आज हम लोग खांसी के बारे में बात करेंगे। मुलहट्ठी, कत्था और गोंद, बबूल का जो गोंद है, ये प्रत्येक 10 ग्राम लेकर के कूट पीस कर कपड़े से छान ले। अदरक के रस में 2-3 घंटे घोंट करके चने के बराबर गोलियां बना ले और एक एक गोली चूसते रहें। खांसी के लिए अत्यंत लाभदायक है। या 10-15 तुलसी के पत्ते और 8-10 काली मिर्च की चाय बना करके पीने से खांसी, जुकाम और बुखार ठीक हो जाते हैं। तीसरा उपाय आपको करना है, आंवले के छिलके को सुखा करके चूर्ण बना ले और बराबर मिश्री मिला ले। 16 ग्राम सुबह ताजे पानी के साथ खाएं। पुराने से पुराने खांसी ठीक हो जाएंगे। या चौथा उपाय करें, मुलहट्ठी, काली मिर्च 10-10 ग्राम भून करके पीस ले और 30 ग्राम पुराने गुड़ में मिला ले। मटर जैसे गोलियां बना करके ताजे पानी के साथ सेवन करें। खांसी जड़ से ठीक हो जाएगी। रामबाण दवा। यह 5वां उपाय जो है, अदरक के रस व शहद 10-10 ग्राम बराबर मात्रा में मिला करके गर्म करके चाटने से खांसी ठीक हो जाती है।